टेक्नो BG6 आईमी चिक आईमी रिफेयर आर नॉट कोड इनपेनेक्स टेक्नो BG6 पारगो 2024। आपने कैसे चेक करना है कि इसका आईमी चेंज है या नहीं है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने बैक वाला आईमी चेक करना है कि बैक साइड का जो आईमी है वो लिखना है। और इसके बाद आपने क्या करना है, *#06# आपने ये आईमी और वो आईमी दोनों चेक करके पता लगाना है कि आईमी चेंज है या नहीं है।